ये पीसी जो है ये 20,000 के बजट में आया है और इसके अंदर जो है आप घर का काम कर सकते हैं, बच्चों को गेमिंग करवा सकते हैं और तो और ऑफिस वर्क भी कर सकते हैं। और इस पीसी के कंपोनेंट्स की बात करें तो इसके अंदर i7 प्रोसेसर लगा है, 8 GB रैम है, 256 GB SSD है और 2 GB ग्राफिक कार्ड है। इसके साथ साथ इसके अंदर 4 फैन का RGB कैबिनेट भी दिया है और 500 वाट पावर सप्लाई दिया है। तो भाई ये अगर आपका बजट 20,000 का है तो ये आपके लिए ही है पीसी। स्क्रीन पे मेरा नंबर दिया हुआ है, जल्दी से कॉल करो और ऑर्डर प्लेस करो।